हेलो दोस्तों, मैं सतीश और आप देख रहे हो एवरीथिंग बेस्ट की यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किसी भी तरीके का वीडियो उसका जो साउंड है उसको बढ़ाना है एडिटिंग करके, वो कैसे बढ़ाओगे या फिर आप कम कैसे करोगे, या फिर बैकग्राउंड में म्यूजिक बज रहा है उसको आप कम कैसे करोगे। इसमें जितने भी ऑडियो का एडिटिंग है ना, MP3 का एडिटिंग है ना, वो सारी चीज़ मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ। आपको क्या करना है, इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना है, ठीक है। अगर आपका वीडियो में साउंड बहुत कम है, आप चाहते हो इसको बढ़ाना तो भी बढ़ा सकते हो, कम भी कर सकते हो, और भी बहुत सारी चीज़ इसमें बता रहा हूँ, तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना, ठीक है। तो भाई मैं जो बताने वाला हूँ ना वो मैं काइनमास्टर में बताऊंगा। तो अगर आपके पास काइनमास्टर नहीं है तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो, या फिर डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है। विदाउट लोगो कोई वाटरमार्क नहीं होगा, तो वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली अगर काइनमास्टर ओपन करोगे ना तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इस प्लस के आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ एम्प्टी प्रोजेक्ट दिख रहा होगा, एम्प्टी प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे एम्प्टी प्रोजेक्ट छोटे वाले बॉक्स पे क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरीके का डायग्राम ओपन होगा, यानी जो भी डैशबोर्ड है। अब यहाँ पे क्या करना है, जिस वीडियो का आप साउंड चेंज करना चाह रहे हो ना, यानी बढ़ाना चाह रहे हो या कम करना चाह रहे हो या बैकग्राउंड म्यूजिक रिमूव करना चाह रहे हो, उसके लिए आपको क्या करना होगा, मीडिया ब्राउजर में जाना होगा। तो मीडिया ब्राउजर कहाँ है, इस जगह पे है, जहाँ जहाँ तीर चिन्ह शो हो रहा है वहाँ आप देख लेना, ठीक है। तो मीडिया ब्राउजर पे मैं क्लिक करूंगा। उसके बाद उस वीडियो को मैं ले लूंगा जिस वीडियो को साउंड चेंज करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं उस वीडियो को ले लेता हूँ, ठीक है। वैसे आपको ये बहुत इजी है, एक बार समझ जाओगे तो आप इजीली कर सकते हो, ठीक है। आप वीडियो को यहाँ लेके आना है शुरू में। उसके बाद अगर वीडियो प्ले करके मैं आपको दिखाऊं तो कुछ इस तरीके का यानी इंडिकेट होगा। तो मैं सतीश और आप देख रहे हो एवरीथिंग बेस्ट की यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में मैं आपको अब यहाँ पे आपको मेन चीज़ क्या करना है, इस वीडियो पे सिंपली क्लिक करना है और इस तरफ वॉल्यूम का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पे कैंची का, यहाँ क्रॉपिंग, और यहाँ पे दिख रहा होगा वॉल्यूम का ऑप्शन, उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद इसमें आपको जो मेन चीज़ करना है, साउंड बढ़ाना चाह रहे हो वीडियो का, जैसे आपने जो बोला है उससे ज़्यादा साउंड बनाना चाहते हो वीडियो का, तो इसके लिए आपको इसको ऊपर करना होगा। अगर 100 कर दोगे तो थोड़ा सा फटा आवाज़ आएगा, तो इसको 160, 170, 175 पे ला के रख सकते हो अगर आपका वीडियो में आवाज़ बहुत कम है तो, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि कम करूँ आवाज़, ठीक है, तो इसको नीचे करो, नीचे जितने नीचे करोगे उतना साउंड कम होता जाएगा, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से वीडियो कैसा है, किस तरीके से आपका साउंड आ रही है वीडियो में, उस तरीके से आपको चेक करना पड़ेगा इसको बार बार वैसे आगे पीछे करके, ठीक है। तो फटा साउंड नहीं आना चाहिए, इसके लिए मैं 150 या 175 रखता हूँ। तो आप कितने पे रखोगे वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। अब एक चीज़ और बता दूँ, जैसे कि इस वीडियो पर मैंने क्लिक करा और इस साउंड पर गया, तो ये वाला ऑप्शन किसके लिए है, तो यहाँ पे ना नॉइस को हटाने के लिए ये वाला यूज़ किया जाता है, यानी बैकग्राउंड म्यूजिक को कम करने के लिए ये यूज़ किया जाता है, ठीक है। वैसे इसका कोई ज़्यादा यूज़ नहीं है, वैसे ये इससे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, अगर आप नीचे भी करोगे ऊपर भी करोगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता। अब मेन चीज़ क्या है, मैं ये चीज़ बता दे रहा हूँ, है ना। कंप्रेसर यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, अगर इसको इनेबल करते हो, ठीक है, तो यहाँ पे है लेफ्ट और राइट, आपको दिख रहा होगा, इस तरफ लेफ्ट लिखा है, इस तरफ राइट लिखा है, इस वाले में लेफ्ट और इस तरफ राइट लिखा है। तो यहाँ पे भाई आपने हेडफोन लगाया है ना, दोनों कानों में हेडफोन लगाया है, तो ये एक्चुअली ना इसी चीज़ का है कि अगर आप हेडफोन में एक कान में ज़्यादा साउंड सुनना चाह रहे हो, एक कान में यानी कम साउंड सुनना चाह रहे हो, तो उसको यहाँ से आपको कमांड देना होगा, यानी इसको यहाँ से आपको रोकना पड़ेगा, यहाँ से बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। तो एक एग्जांपल के लिए आप लेफ्ट वाले साइड में जो है ना आप एयरफोन लगा रखे हो और उसमें आप ज़्यादा साउंड देना चाह रहे हो, तो लेफ्ट को इधर लाना है, ठीक है, और इसको सीधा यहाँ पे 6 पे ला के छोड़ देना, ठीक है। अब राइट साइड में भी बजेगा और लेफ्ट में थोड़ा सा ज़्यादा बजेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप आगे पीछे करके इसको दोनों कानों का यानी दोनों एयर का आप चेंज कर सकते हो, दोनों हेडफोन का, एयरफोन का, दोनों का साउंड चेंज कर सकते हो। और इसका जो बीट रेट है ना, इसका जो पिच है वो हमेशा आप आगे पीछे करके चेक कर सकते हो। एक बार आप एडिटिंग करोगे ना इस तरीके से हेडफोन लगा के, तो आपको बिल्कुल से पता चल जाएगा कि कैसे ये होता है, ठीक है। अब सिंपली इसको सेव करने के लिए क्या करना है, इसको इस पे तीर चिन्ह पे क्लिक करना है और ये वीडियो का जो साउंड है वो आपका बढ़ जाएगा, ठीक है। अब आपको इसमें कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करना है, सिंपली आप यहाँ पे जाना है, इसको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे तीर चिन्ह पे क्लिक करना है, उसके बाद वीडियो पे क्लिक करना है, वीडियो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे शेयर के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद सेव टू गैलरी पे कर देना, और जिस पिच में आप रखना चाहते हो उसमें कर सकते हो। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर से मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, अपने फैमिली मेंबर का ख्याल रखना। बाय बाय एंड टेक केयर।